HDIVC सरकारी दुकानदार HDIVC कोई वोट तकबीर HDIVC हम बेमिया के, मेरा नाम फिरदौस अहमद है, मैं लोकल शॉपकीपर यूनियन का प्रेसिडेंट हूँ। हमारी गुजारिश ये है कि हमें एसडीए ने एक नोटिस निकाली है पेपर के थ्रू कि 2009 में कोई ये हाई कोर्ट का ऑर्डर पास हुआ है कि ये दुकानें बंद हो जाए। ये दुकानें 11,000 दुकानें हैं, पूरे बिलने की है, ये पूरे बिलने में है। ये 11,000 दुकानें हैं। कोई सरकारी दुकानदार है यहाँ पे जिन्होंने आज से कम 30 साल पहले वो दुकानें ली है 5,000 8,000 रुपये में, जो उस टाइम सरकारी मुलाजिम थे। अब वो रिटायर हो गए हैं, उन्होंने गवर्नमेंट के एसडीए के खिलाफ कोई ऑर्डर पास करवाया, उसके बारे में हमें पता नहीं है। तो वो कहते हैं कि हमारा किराया माफ करें। उनका किराया है 260 रुपये। वो ये नहीं सोच रहे कि यहाँ पे 11,000 दुकानदार हैं, 11,000 दुकानदार हैं। इसलिए हम गुजारिश कर रहे हैं कि हमारे साथ इंसाफ किया जाए। हम कहाँ जाए? एक तरफ गवर्नमेंट कह रहे हैं कि हम यहाँ पे बेरोजगारी खत्म करेंगे, लेकिन दूसरी तरफ यही बेरोजगारी बढ़ाना चाहते हैं। 11,000 दुकानें, इसके 11,000 फैमिलियाँ चल रही है। इसलिए हम गवर्नमेंट से गुजारिश करें इसमें नजरसानी की जाए। अगर गवर्नमेंट की तरफ से एक ऑर्डर पास आया हुआ, गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे पेपर में एक नोटिस निकली है कि 24 तारीख तक ये दुकानें बंद होनी चाहिए। अगर नहीं हो तो हम अलॉटमेंट कैंसिल करेंगे। कुछ भी नहीं कह रहे। हम डीसी साहब से मिले थे, हमने उनसे कहा था कि हम क्या करेंगे, हम खुदकुशी करेंगे। उन्होंने कहा बाईपास पे जाओ, उधर खुदकुशी करो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये नया डीसी आया है यहाँ पे, रैना साहब, कोई इसको यहाँ की जमीनी हकीकत पता नहीं है कि यहाँ पे कितनी बेरोजगारी है। 11,000 दुकानदार है इस बिमला में है, जब से चल रहे हैं, लगभग 25-30 सालों से चल रहे हैं। हमारे पास लाइसेंस है, लेबर कमिश्नर की लाइसेंस, हम रेंट दे रहे हैं, बिजली फीस दे रहे हैं। कुछ ये कह रहे हैं कि हम कर्फ्यू करेंगे, कि आपकी ये दुकानें बंद करेंगे किसी भी सूरत में। हमें समझ नहीं आ रहा है कि ये गवर्नमेंट करना क्या चाहती है हमारे। अगर ये हमें बंद ही करना चाहते हैं तो हमें रिहेबिलिटेट करें किसी जगह। अगर इनको ये कोई प्रॉब्लम हो रही है, हमें रिहेबिलिटेट करें। हम 11,000 दुकानदार, 11,000 फैमिली इनके साथ जुड़ी हुई है।